तो भाई अपनी कुर्सी की पेटी बांध लो, क्योंकि आज होने वाला है फिर से एक खतरनाक वाला टोचन। तो एक तरफ अपना रेड हॉर्स महिंद्रा 585, तरफ है भाई पावर का बादशाह सोनालिका 35D। तो चलिए भाई देखते हैं कौन है टोचन किंग। लेकिन महिंद्रा को सपोर्ट करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके हैशटैग महिंद्रा लिख दो। सोनालिका को सपोर्ट करना चाहते हो तो वीडियो को लाइक करके हैशटैग सोनालिका लिख दो। भाई अपना टोचन स्टार्ट हो चुका है, चलिए देखेंगे भाई कौन जीतेगा। अरे भाई साहब दोनों ही ट्रैक्टर आगे से उठ गए भाई, कितना खतरनाक टोचन है। लेकिन इसमें सोनालिका जीत गया। लेकिन जैसे ही सेकंड राउंड स्टार्ट हुआ तो प्रधान ये भी महिंद्रा है, अच्छों को घसीट देता है।